और ये बस सिर्फ दोस्तों ये बात इसमें ये बुरी लगती है दोस्तों कि लोग पैसा कमाने के लिए काम ये करते हैं, जबकि ओरिजिनल आपका बेहतरीन तरीके से काम करता है। पर ऐसा कभी अगर आप मैकेनिक हैं तो प्लीज ऐसा ना करें, कस्टमर के साथ धोखाधड़ी ना करें। अगर ओरिजिनल काम कर रहा है तो इसको ओरिजिनल पे ही रखें। माता दी, स्वागत है हमारे चैनल श्री बालाजी ऑटो पे। तो दोस्तों हमारे पास ये स्विफ्ट गाड़ी आई है और इसका प्रॉब्लम ये है कि इसमें एक वन साइड इंडिकेटर प्रॉब्लम है और दूसरा ये है कि इसका सेंटर लॉक, ये जैसे देख सकते हैं चाबी है, ये यहाँ से काम नहीं कर रहा है दोस्तों। ये देखिए ये वाले वैसे काम नहीं कर रहा है, यहाँ से जो आप लॉक और अनलॉक कराता है। तो दोस्तों कस्टमर गाड़ी लेके गया था हमारे यहाँ, यहीं हमारे ज़िले में महाराजगंज में दोस्तों, और उन लोगों ने एक्स्ट्रा रिमोट ये देखिए ये लगा के दे दिया है दोस्तों। हमको ये चीज़ डालने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर दोस्तों इस चीज़ का ध्यान ये देना है कि ओरिजिनल अगर जब तक काम करे आपका तब तक ओरिजिनल ही आप यूज करें। देखिए जैसे कि आप देख सकते हैं ये। अब हम आपको गाड़ी दिखा देते हैं एक बार। मैं आपको दिखा देता हूं दोस्तों, खोल कर ये पूरा आगे का ढक्कन, और मैं ये बता देता हूं कि इसका जो ओरिजिनल हटा कर ये जो लगाया गया है, ये देखिए दोस्तों ये लगाया गया है, ये करीब 3500 से 4000 रुपये का आता है, प्लस लेबर चार्ज लेके 5000 रुपये लग ही जाता है। तो दोस्तों और इसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों ओरिजिनल कहाँ पे होता है और कैसा। जैसे कि आप देख सकते हैं ये देखिए, और ये देखिए दोस्तों यहाँ पर यही सेंटर लॉक का वायर दिया गया है, देखिए जो बाहर से लगाया गया। और ये देखिए ओरिजिनल हमारा सेंटर लॉक यहाँ पे है, ओरिजिनल मारुति का आता है दोस्तों, ये चीज़ ध्यान दीजिए, ओरिजिनल मारुति निप्पॉन का आता है। और ये देखिए ये तार ये लोग निकाल दिए हैं इसमें से, जो यहाँ पे लगा रहता है दोस्तों, और ये भी इसका पीछे इस साइड लगा रहता है दोस्तों। ये देखिए यहाँ से ये लोग निकाल दिए हैं, और ये बस सिर्फ दोस्तों ये बात इसमें ये बुरी लगती है दोस्तों कि लोग पैसा कमाने के लिए काम ये करते हैं, जबकि ओरिजिनल आपका बेहतरीन तरीके से काम करता है। पर ऐसा कभी अगर आप मैकेनिक हैं तो प्लीज ऐसा ना करें, कस्टमर के साथ धोखाधड़ी ना करें। अगर ओरिजिनल काम कर रहा है तो इसको ओरिजिनल पे ही रखें। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, अब इसका वायरिंग यहाँ से निकालेंगे, यहाँ से सब पूरा निकाल कर और इसमें ये वायर लगा देंगे। और ये भी हम लोग वायर अभी लगा दे रहे हैं, रुकिए। ये देखिए यहाँ पे हम लगा दिए। यहाँ पे हम लोग इसको क्या करेंगे, पहले टेपिंग करेंगे, टेपिंग करके ही इसको लगाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे टिपिंग कर दिया है और इसको हमने कंप्लीट लगा दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसका रिमोट चेक करेंगे कि इसका प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि कस्टमर हमको बताया कि हमने इसमें सेल भी न्यू लगवाया था, पर दोस्तों वो काम नहीं कर रहा है। तो हम अब चेक करेंगे इसका मीटर लगा के, मीटर में ये सेल कितना चार्ज बता रहा है। जैसे कि देख सकते हैं दोस्तों ये रिमोट मैंने निकाल लिया है। रिमोट काफ़ी मतलब टूट चुका था, मतलब टूटा हुआ था, पता नहीं कितनी बार खोला गया हो कितनी बार नहीं, मुझे तो कुछ इसका आइडिया नहीं था, मेरे पास फर्स्ट टाइम ये गाड़ी आई है। तो मैं मीटर लगा के ये चेक कर लेता हूँ कि ये बैटरी कितना चार्ज है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये सेल 3 वोल्ट का है और ये 289 बता रहा है दोस्तों, जो कि ये डाउन है। तो हम अब क्या करेंगे, सेम 3 वोल्ट का ही न्यू सेल ले लेंगे, सेम कंपनी का, ओरिजिनल कंपनी हमारे पास सेल मिलता है। और ये दोस्तों सिर्फ 50 रुपये का था। ये देखिए 3 वोल्ट 31 पॉइंट बता रहा है दोस्तों, जबकि देखिए पुराना सेल जो लगाया गया था वो भी कस्टमर न्यू लगवाए थे, पर हमने क्या किया दोस्तों, यहाँ पर अपने पास से न्यू सेल ले लिया, जो कि इसका कीमत है सिर्फ 50 रुपये दोस्तों। 50 रुपये के चक्कर में दोस्तों यहाँ पर मैकेनिक क्या किया था, 5000 रुपये का सेंटर लॉक लगा दिया था। वो ये नहीं वो सोचा कि भाई हम दूसरा ही लगा दे रहे हैं, सेल लगा दे रहे हैं, कस्टमर का काम हो जाएगा चालू, हम क्यों किसी का पैसा नुकसान कराएं, क्यों किसी को। अब कस्टमर की इसमें क्या गलती थी दोस्तों, कस्टमर भी बहुत अच्छे होते हैं, भगवान के रूप होते हैं, वो अपना गाड़ी छोड़कर चले गए थे और ये भाई उसका फ़ायदा उठा लिए। तो अब हम कस्टमर से कॉल पे बात किए, वो बोले भैया आप इसको निकाल दीजिए, हम उनको रिप्लेस करके पैसा ले लेंगे, चाहे जो वो बात की बात है। तो हमको जो इंस्ट्रक्शन मिला है उनके हिसाब से, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इसका पूरा सिस्टम निकाल देंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि हमने सारा इसका सेंटर लॉक का जो भी वायरिंग मतलब बाहर से किया गया था वो सब निकाल कर अच्छे से टेपिंग कर देंगे। देखिए दोस्तों ये लोग टेप भी अच्छे से नहीं किए थे, ऐसे ही खुला वायर छोड़ देते। कभी भी नई गाड़ी हो, कोई भी गाड़ी, नई पुरानी से मतलब नहीं है, कोई भी गाड़ी हो उसका वायरिंग प्रॉपर बेहतर तरीके से करें। जैसे कि ये देख सकते हैं मैं प्रॉपर एकदम बढ़िया से टेपिंग कर दिया हूँ उसको, वायर सारा निकाल कर, और इसका जो और इन लोगों ने बाहर से लगाया था उसको भी मैंने बाहर निकाल के रख दिया है दोस्तों। जो अब मैं आपको चालू करके दिखाता हूँ गाड़ी में। तो जैसा कि आपने देखा
कि हमने पूरा इसका रिमोट का सेल और जो भी इसका प्रॉब्लम था वो भी हमने कंप्लीट कर दिया है दोस्तों। और इसका जो मतलब लगवा के इसका सेंटर लॉक अलग से लेके आए थे, उसको भी हमने कंप्लीट निकाल दिया है। ये देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये पूरा इसका सिस्टम है, यही लगाया गया था अलग से दोस्तों। और जबकि ओरिजिनल काम कर रहा है इसका। देखिए, मैं दिखा देता हूँ इसका रिमोट। देखिए, ये यहाँ पे रहा इसका रिमोट। मतलब पूरा मैं सेटअप यहाँ पे निकाल कर, ये देख लीजिए आप, ये मैं बाहर रख दिया हूँ और मैं ओरिजिनल आपका काम कर रहा है ऐसा मैं कंप्लीट दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए, मैं गाड़ी के बाहर जाता हूँ एक बार। ये आप देख सकते हैं। ये देखिए, हमारा ये अनलॉक हो गया, ये लॉक हो रहा है, ये अनलॉक हो गया है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि मतलब हमारा अब इसी रिमोट से काम कर रहा है ये। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, और आप हमारे चैनल पर नए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप एक सब्सक्राइब करते हैं और हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, और अच्छी वीडियो बनाने के लिए हम और ज़्यादा मोटिवेट होते हैं। तो दोस्तों, ऐसे ही अपना साथ बनाए रखें। तब तक के लिए जय माता दी, जय हिंद।